कीबोर्ड को लेकर ट्रैवल करना अक्सर परेशानी भरा काम होता है। कभी टूटने का डर तो कभी जगह की कमी। ऐसे में हम आपको बताते हैं एक ऐसे कीबोर्ड के बारे में जो देखने में एक छोटे से बॉक्स जैसा है। ये है लेजर कीबोर्ड। इसे लेजर प्रोजेक्शन वर्चुअल कीबोर्ड भी कहते हैं। इसमें लेजर के जरिए एक वर्चुअल कीबोर्ड बन जाता है जिस पर यूजर आसानी से काम कर पाता है। ये ब्लूटूथ 2.0 कनेक्टिविटी के साथ आता है। इसमें 700 mAh की रिचार्जेबल बैटरी दी गई है। यूजर इसे विंडोज XP, विंडोज 7 या उससे ऊपर की वर्जन के साथ लिनक्स, आईपैड, आईफोन, एंड्रॉइड 2.2 और उससे अधिक वर्जन के साथ कनेक्ट कर सकता है। हालांकि जब इसे कनेक्ट किया जाए तब एक फ्लैट सरफेस होना चाहिए। इसका इस्तेमाल आईफोन, आईपैड, स्मार्टफोन, टैबलेट के अलावा दूसरे ब्लूटूथ डिवाइस के साथ किया जा सकता है। बैटरी वाला ये फुल साइज क्वार्टी कीबोर्ड होता है। इसे ऑनलाइन स्टोर से आसानी से खरीदा जा सकता है। दैनिक भास्कर.com की रिपोर्ट।